हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सभी। गुड इवनिंग आप सभी को। चलिए आज जानते हैं हम लोग फेंसिडिल सीआर कफ सिरप के बारे में। और आप ये देख सकते हैं, ये है फेंसिडिल सीआर कफ सिरप जो 100 ml का पैक में आता है। नो कोडिन नो अल्कोहल और एबॉट कंपनी से मार्केटेड करती है। और एमआरपी की बात करें तो 104 रुपये 47 पैसा का ये एमआरपी है। जिनको भी बलगम वाला खांसी आना या सूखा खांसी आना या गले में आपका खिसखिसाहटपन आना, तो ऐसे आप यूज कर सकते हैं। 5 ml दवा 3 टाइम आप ले सकते हैं, सुबह में, दोपहर में और रात में। और ये नो अल्कोहल नो कोडिन है, कोडिन फ्री है और अल्कोहल फ्री भी है। तो इससे आपको नींद ज़्यादा नहीं आएगा। और कफ सिरप पीने के बाद आपको पानी नहीं पीना है।